मौसम बदल रहा है और फीवर फ्लू सबका चल रहा है। इस टाइम पे घर पे बनाएं हेल्दी स्टार फ्राइड वेजिटेबल्स। आज मैंने बनाया स्टार फ्राई वेजिटेबल्स बिल्कुल हेल्दी तरीके से। कैसे बनाया आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। अगर रेसिपी अच्छा लगा तो मेरे चैनल को शेयर सब्सक्राइब लाइक ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करें आप लोगों को ये सिंपल टेस्टी रेसिपी कैसा लगा। चलिए बनाते हैं स्टार फ्राई वेजिटेबल्स। सबसे पहले मैंने लिया है कॉलीफ्लावर और इनको मैं इस फ्लोरेस से काट रही हूँ। नीचे मोटा मोटा अगर डंठल है तो उस डंठल को काट के निकाल दीजिए। और मैं इसलिए काट रही हूँ ताकि इनको गर्म पानी में डाल के थोड़ी देर ब्लंच करेंगे, इसके अंदर के सारे कीड़े मकोड़े निकल जाए। ये देखिए मैंने कॉलीफ्लावर कट कर लिया है और मैक्सिमम जितना वेजिटेबल्स हो वो ही लेने की कोशिश करेंगे। इस तरीके से काट के गर्म पानी में थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। अब मैं ले रही हूँ फ्रेंच बीन्स। फ्रेंच बीन्स को भी एक शेप में काटेंगे। मैंने 1 इंच की शेप में इनको काटा है। सारे वेजिटेबल्स को ऑलमोस्ट एक जैसा शेप देने की कोशिश करिए तो वेजिटेबल स्टार फ्राई बनाना और खाना दोनों अच्छा लगता है। ये देखिए मैंने फ्रेंच बीन्स को भी काट लिया है। मैंने करीब 10 फ्रेंच बीन्स लिया है। मैं अपना सारा इंग्रेडिएंट्स लिस्ट अपने डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी। ये है कैरेट। कैरेट को भी मैं उसी तरीके से लंबाई में काटूंगी और थोड़ा पतला ही रखेंगे क्योंकि कैरेट थोड़ा टाइम लेता है बॉईल होने में, इसलिए मैं किसी भी वेजिटेबल को बॉईल नहीं करूंगी और इसलिए कैरेट को थोड़ा पतला लेकिन लंबाई में कट कर रहे हैं। ये है कैरेट्स। अब मैंने लिया है कैप्सिकम। कैप्सिकम को भी मैंने काट लिया है। इनको भी पतले पतले मैंने स्लाइसेस में काट लिया है। हर वेजिटेबल्स को एक तरह का साइज़ रखने का मैंने कोशिश करा है। कैप्सिकम मैंने पूरा नहीं लिया है, ये हाफ कैप्सिकम मैंने लिया है। ये देखिए गर्म पानी में मैंने कॉलीफ्लावर डाल दिया है और पानी जैसे अच्छे से गर्म हो जाए थोड़ी देर कॉलीफ्लावर को इसी में रहने देंगे ताकि इसके सारी गंदगी निकल जाए और फिर इसको निकाल के इसकी हम कटिंग कर लेंगे। मैंने कढ़ाई में लिया है रिफ़ाइंड ऑयल। मैं इस वेजिटेबल को रिफ़ाइंड ऑयल में बनाऊंगी। 2 टीस्पून मैंने रिफ़ाइंड ऑयल लिया है, उसमें डाल दिया जीरा। जीरा जैसे चटकने लगा, देखिए चटकने लगा है, अब मैंने इसमें डाल रही हूँ ग्रेटेड जिंजर। जिंजर डालने से ये वेजिटेबल और हेल्दी बन जाएगा। और एक बड़ा अनियन को मैंने बारीक काट लिया है, उसको डाल दिया। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखिएगा, सौटे करेंगे और हल्का इसका जैसे कलर बदलने लगे तब तक इसको सौटे करेंगे। और जैसे ये हल्का वाइटिश हो जाएगा, इसका कलर थोड़ा सफ़ेद होने लगेगा, मतलब हमारा अनियन भून के तैयार है। अब डाल रहे हैं फ्रेंच बीन, जो पकने में थोड़ा टाइम लगता है। वो वेजिटेबल्स पहले डाल रहे हैं, फ्रेंच बीन्स और कैरेट डाल दिया। और मैंने लिया है करीब हाफ कटोरी भर के पीज़, मटर के दाने। जितने भी वेजिटेबल्स आपके पास है आप ले सकते हो, इससे बहुत अच्छा लगता है। मेरे हस्बैंड को जैसे फीवर हो रहा है, बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है, उसमें ये वेजिटेबल बहुत अच्छा लगता है। इसको आप लोग रोटी पराठा इवन दाल चावल के साथ भी खा सकते हो, ब्रेड के साथ खा सकते हो, सूप ब्रेड और ये वेजिटेबल। थोड़ी देर मैंने सब्जी को सौटे करा है। सब्जी को जब सौटे कर रहे हैं मैंने कुछ नहीं मिलाया है। अगर इस टाइम पे आप कोई सॉल्ट वगैरह मिला दोगे तो ये पानी छोड़ने लगेगा और ये बिल्कुल सब्जी बन जाएगा। स्टार फ्राई वेजिटेबल्स का वो टेस्ट नहीं आएगा। थोड़ी देर सौटे करने के बाद मैंने मिला दिया
मैंने जो कॉलीफ्लावर लिया है अपनी क्वांटिटी से 1 कटोरी भर के लिया है। थोड़े छोटे छोटे पीसेस में मैंने काट लिया है कॉलीफ्लावर और वेजिटेबल। सबको मैं मीडियम टू हाई फ्लेम में सौटे कर रही हूँ, फ्राई कर रही हूँ। और उसके बाद मिला दिया थोड़ा कैप्सिकम। जो मैंने कैप्सिकम लिया था उसका हाफ कैप्सिकम मैंने लिया है। बहुत ज़्यादा कोई भी वेजिटेबल नहीं लिया है, सबका एक वो रखा है, बैलेंस रखा है। अब मैंने मिलाया है थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा रेड चिली पाउडर टेस्ट को बरकरार रखने के लिए, और 1 बड़ा चम्मच घी। आप लोग घी के बदले बटर भी ले सकते हो। मैंने घी लिया है, घी अपने हेल्थ के लिए अच्छा है, इसलिए मैंने हेल्दी वेजिटेबल बनाना है, इसलिए मैंने घी लिया है। और फिर से 5-7 मिनट फ्राई होने के बाद ये मीडियम टू हाई फ्लेम में मैं कर रही थी और कंटिन्यूअस हिला रही थी। अब जब मेरा वेजिटेबल्स ऑलमोस्ट 80% पक चुका है, अब मैंने मिलाया 1 बड़ा बॉइल्ड पोटैटो और उसमें मिला दिया सॉल्ट और 1 बड़ा चम्मच भर के ब्लैक पेपर। और गैस के फ्लेम को इस टाइम पे भी मीडियम टू हाई रखेंगे। ज़्यादा लो कर देंगे तो पानी छोड़ने लगेगा, अपना स्टार फ्राई वेजिटेबल्स का टेस्ट बिल्कुल बेकार हो जाएगा। करीब 10 मिनट बाद आप लोगों को दिखा रहे हैं मेरे सारे सब्जी बिल्कुल पक के तैयार है, ओवर कुक नहीं करना है। अब मैं मिला रही हूँ मिक्स्ड हर्ब। मैंने मिक्स्ड हर्ब करीब 1 चम्मच मिलाया है ताकि स्टार फ्राई वेजिटेबल्स का पूरा टेस्ट इसके अंदर आए। अच्छे से मिक्स करा और अब ढक के मैंने रख दिया था, और ये देखिए स्टार फ्राई वेजिटेबल्स बनके बिल्कुल तैयार है। आप लोगों को ये रेसिपी कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल को शेयर, सब्सक्राइब, लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा लगा। थैंक यू।